আর অবশেষত ঝাড়খণ্ডৰ মুখ্যমন্ত্রী হেমন্ত সোরেনক গ্রেপ্তার। সাত ঘণ্টাৰ জেৰাৰ অন্তত সোরেনক গ্রেপ্তার করিলে ইডিয়ে। ভূমি কেলেঙ্কারি আর হাওলা গোচৰত হেমন্ত সোরেনক গ্রেপ্তার করা হয়। রাজ্যপালক পদত্যাগ পত্র দাখিলৰ পিছতে হেমন্ত সোরেনক ইডিয়ে গ্রেপ্তার করে। ঝাড়খণ্ডৰ পরবর্তী মুখ্যমন্ত্রী হওয়ার দিকে এতিয়া চম্পাই সোরেন। সেরাইকেল্লা সমষ্টির জে এম এমৰ বিধায়ক চম্পাই সোরেন নবারকৈ সমন জারি করা হয়েছিল হেমন্ত সোরেনৰ বিৰুদ্ধে। হেমন্ত সোরেনক ঘৰৰ পৰা জব্দ করা হয়েছিল দুখন বিএমডব্লিউ বাহন আর নগদ 36 লাখ টাকা। কোটি কোটি টাকার সরকারি ভূমি জালিয়াতিরে হস্তগত করে পিছত ঘনিষ্ঠ মহলক বিক্রি করে দিয়ার অভিযোগ আছে হেমন্ত সোরেনের বিরুদ্ধে। ভূমি কেলেঙ্কারি গোচরত 14 জন লোকক ইতিমধ্যেই গ্রেপ্তার করা হয়েছে। ইয়ার ভিতর আছে 2011 ব্যাচর এজন আইএএস বিষয়াও। এতিয়া ঝাড়খণ্ডের রাজনীতি তোলপাড় লগা পরিলক্ষিত হয়েছে। 24 নির্বাচনের পূর্বে ঝাড়খণ্ডতো এতিয়া ধুমুহা বলা পরিলক্ষিত হয়েছে। ঝাড়খণ্ডৰ মুখ্যমন্ত্রী হেমন্ত সোরেনক গ্রেপ্তার করা হল। সাত ঘণ্টার জেরার অন্তত সোরেনক গ্রেপ্তার করিলে ইডিয়ে। ভূমি কেলেঙ্কারি আর হাওলা গোচরত হেমন্ত সোরেনক গ্রেপ্তার করা হল। রাজ্যপালক পদত্যাগ পত্র দাখিলর পাছতে এতিয়া হেমন্ত সোরেনক ইডিয়ে গ্রেপ্তার করে। ঝাড়খণ্ডৰ পরবর্তী মুখ্যমন্ত্রী হওয়ার দিকে এতিয়া চম্পাই সোরেন। সেরাইকেল্লা সমষ্টির জে এম এমৰ বিধায়ক চম্পাই সোরেন। আনহাতে কল্পনা সোরেনের নাম উচ্চারিত হয়েছিল যদিও সেই প্রস্তাব খারিজ করা হয়েছে। আর কল্পনা সোরেনের পরিবর্তে এতিয়া চম্পাই সোরেন মুখ্যমন্ত্রী হওয়ার দিকে আগবাড়িছে। উল্লেখযোগ্য যে নবারকৈ সমন জারি করা হয়েছিল হেমন্ত সোরেনের বিরুদ্ধে। হেমন্ত সোরেনের ঘরপরা শেহতীয়াকৈ অভিযান চলোৱা হয়েছিল। দিল্লির বাসগৃহ রাঁচির বাসগৃহত অভিযান চলোৱা হয়েছিল আর দিল্লির বাসগৃহর পর ইডিয়ে দুখন বিলাসী বিএমডব্লিউ বাহন আর নগদ 36 লাখ টাকাও জব্দ করেছে। अभी तो हिरासत में है। आपने देखा होगा कि ईडी की टीम के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी गवर्नर के पास गए हैं। सुनने में आ रहा है कि इस्तीफा देने गए हैं। उसके बाद ही आगे की रणनीति तय होगी। तमाम हमारे विधायक साथ में हैं, मंत्रीगण साथ में हैं। हाँ, उनका अभी 5 लोगों का ही की बात हुई थी, तो शायद इस्तीफे के बाद सबको जाने के लिए दिया जाएगा। हाँ जी, देखिए ये तो पूरे देश में ही है, इस तरह की स्थिति पैदा कर दी गई है भाजपा द्वारा। और जहाँ भी जनता द्वारा चुनी हुई सरकारें हैं जो भाजपा के नहीं है, वहाँ इस तरह से सत्ता पलट देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर हमारे पास संख्या बल है पूरी तरह से। सारे विधायक जो गठबंधन के हैं सभी साथ में हैं। सारे आज 75वां देश की आजादी का जो मना रहे हैं अमृत महोत्सव, अमृत, उसका सबसे बुरा दिन आज है जब फेडरल स्ट्रक्चर कम्प्लीट मोदी राज में खत्म हो। राजभवन के सूत्र कह रहे हैं समय नहीं दिया था, 9:50 का समय था, 5-6 आदमी का समय था, ये डिक्टेट करना चाह रहे हैं गवर्नर हाउस को। ये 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 अगर वो कह रहे हैं तो वो तो ब्रिज पे पहले ही बैठे खड़े हुए हैं कि हम ब्रिज क्रॉस कर जाएंगे। तो ये उनसे भी तो पूछिए कि कौन सा ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं आप लोग, क्या करेंगे चंपाई सोरेन। अभी देखिए ये सब चीजें, अभी जब तक की मुख्यमंत्री बाहर नहीं आते हैं गवर्नर हाउस से, तब तक उस पे आकलन मत कीजिए, इंतजार थोड़ा और कर लीजिए। तो गांव देहात में भी जो है वो सिविल कोर्ट का सवाल होता है, उस पे चीफ मिनिस्टर को कोई कोहेसिव करे, कोई बुली करे और इस्तीफा करने के लिए मजबूर कराए, तो ये कौन सा कानून है? भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार मिटाना है अपना अपना छोड़ के। भाजपा का भ्रष्टाचार जो है वो भ्रष्टाचार नहीं है, यही न है उनका। तो इसलिए भाजपा के नियत और नीति पे बहस सब देश नहीं कर सकता है जिसने पूरे देश के संघीय ढांचा को खत्म कर दिया। यहाँ के हमारे आदिवासी विश्वम गुरु शिबू सोरेन, इस राज्य के निर्माता जो विश्वम गुरु शिबू सोरेन, उनके उनका खून उनका बेटा आज इस राज्य का नेतृत्व कर रहा था और ये बर्दाश्त नहीं हुआ केंद्र में बैठी सरकार को, और आज साजिश के तहत उन्हें गिरफ्तार किया गया है। लेकिन इससे झारखंड के लोग घबराने वाले नहीं और इसका मुंहतोड़ जवाब देंगे। चाहे হেমন্ত সোরেনক গ্রেপ্তারৰ পিছতে এতিয়া গৰম ঝাড়খণ্ডৰ ৰাজনীতি। ঝাড়খণ্ডৰ পৰৱৰ্তী মুখ্যমন্ত্ৰী হোৱাৰ দিশে চম্পাই সোরেন। চম্পাই সোরেন সেরাইকুল্লা সমষ্টিৰ জে এম এমৰ বিধায়ক। চম্পাই সোরেনক জে এম এমৰ বিধায়িনী দলৰ নেতা নিৰ্বাচিত কৰা হৈছে। চম্পাই সোরেনৰ সমৰ্থনত 47 গৰাকী বিধায়ক থকাৰ দাবী। বৰ্তমান চম্পাই সোরেনৰ লগত আছে 43 গৰাকী বিধায়ক। চম্পাই সোরেন ঝাড়খণ্ডৰ নতুন মুখ্যমন্ত্ৰী হোৱাৰ দিশে আগবাঢ়িছে। 2005 চনত বিধায়ক হিচাপে নিৰ্বাচিত হৈছিল চম্পাই সোরেন। চম্পাই সোরেনৰ
চম্পাই সোরেন সকাই কেল্লা সমষ্টির বিধায়ক। চম্পাই সোরেন এজন কৃষকর পুত্র, ঝাড়খণ্ডর টাইগার হিসাবে পরিচিত চম্পাই সোরেন। হেমন্ত সোরেনের পিতৃ শিবু সোরেনের ঘনিষ্ঠ আছিল চম্পাই সোরেন। 2009-2014 চনলৈ কেবিনেট মন্ত্রীও আছিল সোরেন। 2019-2024 পরিবহন অনুসূচিত জাতি বিভিন্ন কেটা দপ্তরত দায়িত্ব গ্রহণ করেছিল। ইতিমধ্যে রাজ্যপালক সাক্ষাৎ করেছে চম্পাই সোরেনে। চম্পাই সোরেনের পক্ষে 43 গৰাকী বিধায়কর সমর্থন থাকার কথাও দাবি করা হয়েছে। विधायक दल के नेता के रूप में चंपाई सोरेन को हम लोगों ने चुन लिया है। महामहिम राज्यपाल महोदय से निवेदन करने आए हैं कि उनको ओथ कराएं। देखिए, हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय हेमंत सोरेन जी को जिस तरह से लगातार एक किया जा रहा था, आज उन्होंने तय किया है कि वो इस्तीफा दे रहे हैं और हमने अपना लीडर आदरणीय चंपाई सोरेन जी को चुन लिया है और उसका दावा हम लोग प्रस्तुत करेंगे। सारे विधायक हमारे साथ हैं। विधायकों को अंदर पहले जाने दिया गया, फिर बाहर किया गया। अब ये देखते हैं कि राज्यपाल महोदय अगर बुलाएंगे तो हम लोग सारे विधायकों के साथ परेड कर पाएंगे। बाहर में आए हॉस्पिटल में वो लोग आ रहा है, इसलिए गठबंधन की ओर से सरकार बनाने का दावा पेश किया गया। आज जो है हेमंत जी ने अपने पद से इस्तीफा दिए हैं और हम लोगों ने जो है महामहिम राज्यपाल महोदय को अपना दावा पेश किए हैं। हम लोगों ने 43 MLA का समर्थन के साथ आज हम लोग गए थे, उसमें हमारा झारखंड कांग्रेस पार्टी से लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा आज भी लेप सारे लोग हम लोग मिलकर गए थे और हमारे पास 47 जो है MLA हमारा साथ आज है, उसमें 43 और ये हमारे स्पीकर साहब उसका भी समर्थन आप लोग जानते होंगे पार्टी से जी हेमंत इस्तीफा दिए हैं और हम लोगों ने लेकर नई सरकार बनाने के लिए दावा पेश किया। चंपाई सोरेन जी माननीय मुख्यमंत्री रहेंगे। आलमगीर जी, समय नहीं दिया है, उन्होंने बोला कि हम देखेंगे आपको समय देंगे। आज कहीं समय मांगा था आप लोगों ने के लिए? नहीं, शपथ करने के लिए कोई समय नहीं मांगे थे, हम लोग सिर्फ इतना ही बोले थे कि हमारा दावा सही है और हम लोग को बुलाया जाए। हम लोग आपको कहाँ भी बोले, हम लोग आज भी साथ जो है 43 विधायक है, वो लोग भी चाहते हैं कि हम लोग वहाँ पर परेड करें, लेकिन उन्होंने मना किया है क्योंकि नहीं आप लोग दावा पेश किए हैं। उन्होंने इस्तीफा दे दिया, आप चले गए। बहुमत के साथ हम लोगों ने, पूरे संख्या बल के साथ हम लोगों ने अपने हस्ताक्षर के साथ राजभवन को अवगत कराने का काम किया है और हम लोगों ने अपना नेता चुन लिया। अब ये आप वहां से पता करें जो गवर्नर साहब के यहां से ये बात आपको जानकारी मिली। अरे, हम लोगों ने नेता चुन लिया, इसका मतलब क्या होता है? नेता चुन लिया तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन जी होंगे, हम लोगों ने अपना नेता चुन लिया।